तो हाँ दोस्तों, थोड़ी कसरत कर लेता हूँ। अरे मेरा हेलीकॉप्टर कहाँ गया? अरे किसने चोरी कर लिया? हमने चुराया ना मेरा हेलीकॉप्टर। ये लो, अब सारे के सारों को मार डाला। तो हाँ दोस्तों, हो गई थी एक और सुबह और बाहर बारिश हो रही थी, तो मैंने कहा थोड़ी सी कसरत कर लेते हैं बारिश में। तो भाई मैं जैसा ही ऊपर कूदता हूँ और देखता हूँ कि मेरा हेलीकॉप्टर ही नहीं है, तो मैं जल्दी से डोरेमोन को बुलाता हूँ। डोरेमोन बेटा, मेरा हेलीकॉप्टर गुम गया है, आप गैजेट से पता करके बताओ। ठीक है भैया, मैं देखता हूँ। मैप में तो वैसे दिख नहीं रहा है वो। हाँ हाँ, यहाँ तो नहीं है भैया, मैं कुछ नहीं कर पा रहा हूँ। अरे सिंचन बेटा, तुम तो बता सकते हो ना कहाँ है। हाँ भैया, मैं अपना दिमाग का इस्तेमाल करके बताता हूँ कहाँ पर है वो। चलो। हाँ हाँ बेटा, चलो जल्दी से अपन चलते हैं और देखते हैं आखिर मेरा हेलीकॉप्टर गया कहाँ। बैठो जल्दी से तुम दोनों, और अपन को भागना होगा लैम्बोर्गिनी से। जल्दी जल्दी, हाँ नहीं तो भाई हेलीकॉप्टर को बचाना ही होगा। भाई 15 करोड़ का है वो, इतना हल्का थोड़ा है। अरे हाँ हाँ भैया, अपन ढूंढ लेंगे। वाह, बट कितनी अच्छी बारिश हो रही है भैया। चलो भैया, अपन आ गए हैं जंगल तरफ। यहाँ पर एक भाई भाई मेरे को शेर ने पकड़ लिया। अरे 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 भैया भैया भैया। तो चलो भाई, मैं ऊपर थॉर से पूछता हूँ, जो कि मेरा बहुत अच्छा दोस्त है। सिंचन मुझे लेके आया है कि भैया थॉर के पास चलो, वो भैया अपन को बता सकते हैं कि भाई छुपाया कहाँ है, किसने चुराया है हेलीकॉप्टर को। चलो जल्दी से अपन गाइस ऊपर चलते हैं और मिलते हैं भाई थॉर भाई से। ये लोग कहाँ गए यार? चलो भाई तुम लोग भी, मुझे अच्छा नहीं लगता अकेले जाना। तो भाई मैं आ गया हूँ थॉर के पास। तो थॉर भाई, मेरे को मेरा हेलीकॉप्टर पता करना है। अरे वाह, तो गई है। तो थोर भाई, मुझे बता दो यार, मेरा हेलीकॉप्टर किसने चुराया? अरे भाई मुझे नहीं पता भाई, तुम्हारा हेलीकॉप्टर किसने चुराया। बस मैं पता करके बताता हूँ, रुक जाओ 2 मिनट। हाँ हाँ भाई ठीक है, जब तक मैं देखता हूँ यहाँ क्या क्या है। अरे भाई वहाँ पे देखो, तुम शाहूर। ओ भाई साहब, इसको मिसाइल मार के देखते हैं क्या रिएक्ट करता है ये। ओ भाई, ये मारी एक मिसाइल और ये मारी दूसरी मिसाइल, लेकिन कुछ नहीं हो रहा। अरे भाई सुनो, तुम्हारे पता चल गया, लेकिन यहाँ पुलिस आ गई है यार। मैंने केस था मेरे ऊपर, तुम यहाँ से भाग जाओ जल्दी से, नहीं तो ये पुलिस तुमको भी पकड़ लेगी। अरे हाँ हाँ भाई, मैं ठीक है, मैं भागता हूँ जल्दी से। अरे सिंचन और डोरेमोन जल्दी चलो भाई, यहाँ पर पुलिस आ गई है। ठीक है भाई, मैं भागता हूँ, फिर आप मुझे बता देना। हाँ हाँ, वो जो लोकेशन बता रहा हूँ वहाँ जाके देख लो, वहाँ हो सकता है। अरे ठीक है भैया, जल्दी से भागता हूँ मैं। अरे चलो सिंचन बेटा, जल्दी से बैठो यार तुम लोग। डोरेमोन जल्दी, अपन को भागना होगा। हाँ भैया, हम बैठ गए हैं। आप बताओ तो कहाँ पर है अपना हेलीकॉप्टर? अरे हाँ यार, वो कहीं ऐसी जगह बता रहा था। अरे यार, लेकिन अरे भाई मैंने कुचल दिया, अब मेरे ऊपर पुलिस आ जाएगी यार। जल्दी से मुझे भागना होगा भाई, फॉर्च्यूनर तो इतनी तेज भाग नहीं सकती है। सो गाइस, अब अपन को सुपर कार लेके चोरी करनी होगी, फिर भागना होगा। तो जल्दी चलो गाइस, सुपर कार ले लेते हैं जल्दी से अंदर चलकर। भाई यहाँ पर कोई नहीं है, चुराने का अच्छा मौका है। तो चलो जल्दी से इसको चुरा लेंगे अपन। यहाँ पे देखते हैं कौन सी अच्छी है। अरे हाँ भाई, यही दे दो भाई जल्दी से, मस्टैंग वगैरह यार। जल्दी से मुझे जाना होगा। हाँ हाँ यार, जल्दी से अपन को भागना होगा। अरे सिंचन जल्दी आ जाओ, कहाँ हो तुम लोग? मोटू कहाँ है? मोटू घर पे सो रहा है क्या? हाँ हाँ भैया, वो तो घर पे सो रहा है। अरे कोई ना, चलो मैं जल्दी से भागता हूँ भाई, यहाँ से भागना ही होगा भाई, नहीं तो ये मुझे मार देंगे पुलिस वाले भाई, पकड़ के जेल में बंद कर देंगे। तुम लोग इनसे लड़ो, मैं जब तक भागता हूँ। अरे हाँ हाँ भैया, आप भाग जाओ। हो। अरे भैया आप भाग जाओ जल्दी से। अरे हाँ हाँ भाई, मैं भाग गया हूँ, लेकिन इनने मेरे को घेर लिया है चारों तरफ से। अब क्या करूँ यार, मैं तो पकड़ा जाऊंगा। मिसाइल पे मिसाइल चला रहा हूँ, लेकिन भाई इन लोग ने तो पूरी तरफ से घेर लिया है मुझे, एक के बाद एक आते ही जा रहे हैं। तो भाई देखता हूँ यार, ये मुझे पकड़ के जेल में बंद ना कर दे, मैं कितनों को मारूंगा। ये लो भाई, एक और मिसाइल चला देता हूँ। ओ भाई साहब, लगता है ये मुझे जेल में ही बंद कर देंगे, मैं पकड़ा गया यार। सो गाइस, मैं जेल में आ गया हूँ। अब मैं डोरेमोन को बोल देता हूँ कि भाई मेरे को आ जाओ लेने जल्दी से। अरे हाँ डोरेमोन, जल्दी से आ जाओ फॉर्च्यूनर लेके। अरे ठीक है भैया, मैं और सिंचन आते हैं जल्दी से। ठीक है भैया। अरे सिंचन जल्दी चलो, भैया को लेने जाना होगा फॉर्च्यूनर से। जल्दी आ जाओ सिंचन, उनको फॉर्च्यूनर की जरूरत है। अरे मैं गिर गया यार। जल्दी आ जाओ सिंचन, मुझे जाना होगा फॉर्च्यूनर से, उनको फॉर्च्यूनर की जरूरत है। भैया को जेल में पकड़ लिया गया है, जल्दी बैठो। हाँ भाई जल्दी, किसी को मैं भी ना उड़ा दूं, नहीं तो मुझे भी जेल में बंद कर देंगे वो लोग। अच्छे आराम से ले जानी होगी भाई। अरे भाई जल्दी चलो भाई, बारिश तो बहुत तेज है, लेकिन इनको भैया को फॉर्च्यूनर में देकर ही मानूंगा।
तो गाइस यहाँ पे आ गए हैं, लेकिन बहुत पुलिस है, अब भैया ही कुछ कर सकते हैं। हाँ सो हाँ दोस्तों, मैं आ गया हूँ। पुलिस वालों से बोलता हूँ कि मुझे छोड़ो, लेकिन नहीं भाई, मुझे तो मिसाइल से उड़ाना पड़ेगा। और यहाँ 5 स्टार पुलिस लग गई है। डोरेमोन और सिंचन आ गए हैं फॉर्च्यूनर लेके। अब मुझे भागना होगा यहाँ से जल्दी से फॉर्च्यूनर से। भाई मुझे पता ही लगाना होगा मेरा हेलीकॉप्टर है कहाँ। तो कोई ना कोई तो बताएगा। ये मैंने उड़ा दिया पुलिस वाले को। चलो यहाँ गार्डन से चलता हूँ। गार्डन से भागने में उन लोगों को थोड़ा भाई परेशानी होगी मुझे पकड़ने में पुलिस को। भाई कितना अच्छा गार्डन है, कहीं यहीं तो नहीं है मेरा हेलीकॉप्टर। तो भाई मुझे किसी ने बताया कि यहाँ पर आयरन मैन रहता है, उसको पता हो सकता है कि मेरा कहाँ पर है हेलीकॉप्टर। तो आ जाओ तुम दोनों यार, अपन इनसे पूछते हैं। अरे हाँ, हेलो आयरन मैन, कैसे हो भाई? आपने मेरा हेलीकॉप्टर देखा क्या, कहाँ गया? अरे हाँ हाँ देखा है, वो हमने ही चुराया है। क्या आपने चुराया है? रुक जाओ, मैं आपको बताता हूँ आपकी हिम्मत कैसे हुई मेरे हेलीकॉप्टर चुराने की। भाई क्या कर लेगा तू? अच्छा मैं बताता हूँ मैं क्या कर लूंगा। ये देखो, चलो तुम सबको मार दिया। तो गाइस अब इनको मार दिया है, लेकिन भाई कम से कम इतना तो डिफिकल्ट हो जाएगा कि अपन को हेलीकॉप्टर ढूंढना मुश्किल हो जाएगा। देखते हैं कहाँ पर मिलेगा हेलीकॉप्टर। ओ भाई, सिंचन को मैंने टक्कर मारी, लेकिन मैं हेलीकॉप्टर देखता हूँ यार। मेरे को यही बताया गया था थॉर के द्वारा कि यहाँ पर भाई हेलीकॉप्टर हो सकता है। तो मैं यहाँ के लोगों से पूछता हूँ। चलो जल्दी से उतर जाता हूँ। अरे भैया भैया सुनो, अरे भैया भैया, आपने यहाँ किसी को हेलीकॉप्टर को देखा क्या? अरे मैंने नहीं देखा भाई। अरे ठीक है भैया, आपने नहीं देखा क्या? अरे भैया ट्रैक्टर वाले भैया, आपने देखा? अरे मैंने भी नहीं देखा भाई। अरे किससे पूछूं यार, मेरा हेलीकॉप्टर 15 करोड़ रुपए का था भाई, वो चुराया हुआ था। लेकिन फिर भी अरे रुको भाई, यहाँ पर नहीं यहाँ पर ही दिया था ना लोकेशन। अरे रुक जाओ। अरे भाई मुझे कुछ दिखा वहाँ पर। अरे भाई किसी की परछाई दिखी भाई, लगता वो मेरा हेलीकॉप्टर है। चुरा के आयरन मैन ने यहाँ रखा था। ये मिल गया। सो गाइस फाइनली मेरा हेलीकॉप्टर मिल गया है, और मैं इसको लेके अपने घर में पार्क कर दूंगा। सो गाइस कैसा लगा वीडियो आपको बताना जरूर। काफी मुश्किल हुआ अपन को ढूंढने में, लेकिन अपन ने ढूंढ लिया है। चलो गाइस मिलते हैं अपन नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।